لیکن آؤ میں نہ ادھر ادھر کی بات کروں میں تاریخ بتا دوں آپ کو حضرت وہ جو ہے اللہ کے تقوی بندے اللہ کے ولی حضرت محمود غزنوی پہنچتے ہیں کہاں جاتے ہیں خواجہ ابو الحسن ہرکانی کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں بیٹھتے ہیں ادب سے مہمان آتا ہے تو خواجہ ابو الحسن ہرکانی مہمان کو دیکھ کر کے خوش ہو جاتے ہیں کھانا کھلایا پانی پلایا بیٹھایا ادب سے اب پوچھتے ہیں بتاؤ حضرت کیسے آئے محمود غزنوی بادشاہ اور گیا کہاں تھا اللہ کے ولی کی بات خواجہ ابو الحسن ہرکانی کی بات گیا کہا بتائیے آپ کے سلوک کیسے تھے ایک جھلک ان کو دکھا کہا میرے سلوک بایزید بستامی تھے یہ بھی ایک اللہ کے ولی تھے کہا ان کے اوصاف کیا تھے کہا ان کا اوصاف یہ رہا کہ جو ایک مرتبہ نگاہ اٹھا کر کے دیکھ لیتا تھا تو مشرف با اسلام ہو ایمان لایا کرتا تھا کہا محمود غزنوی نے ماذا اللہ کہا جو ان کی شکل دیکھ لیتا تھا تو مشرف با اسلام ہو جاتا تھا کیا ان کا رتبہ نبی سے زیادہ ہے ابو جہل کا شکل بار بار دیکھتا رہا ابو جہل نبی کی شکل بار بار دیکھتا رہا لیکن ایمان نہیں آیا اور بایزید بستامی کی کرامت بتا رہے ہو ان کا رتبہ بتا رہے ہو جو ایک مرتبہ دیکھ لیتا ہے تو ایماندار ہو جاتا ہے تو پتا یہ چلتا ہے کہ ان کا رتبہ جاتا ہے نبی کا رتبہ خواجہ ابو الحسن ہرکانی کو جلال آ گیا کہا سنو بات جو تم کہہ رہے ہو وہ صحیح کہہ رہے ہو بات یہ ہے کہ ابو جہل رہا بار بار نبی کے چہرے کو دیکھتا رہا لیکن کس حیثیت سے دیکھتا رہا کس نگاہ سے دیکھتا رہا یہ بھی میں بتاؤں وہ جب دیکھتا رہا کیا تلنا کے بیٹے کی نگاہ سے دیکھتا رہا یتیم کی نگاہ سے دیکھتا رہا اگر وہ دیکھتا کہ نان نرا جو ہے یہ نور نرا نور ہے نبیوں کا امام ہے ساری کائنات کا رہنما ہے تو فوراً مشرف با اسلام لیکن جب وہ دیکھا تو عبداللہ کی اولاد یتیم بچے کی حیثیت سے دیکھتا رہا اگر نور ہونے کی حیثیت سے ایک مرتبہ دیکھ دیتا تو مشرف با اسلام ہو ان کا رتبہ نہیں ہے اس سے اونچا لیکن وہ آج بھی کچھ دیکھ لیتے ہیں کہ ہم رہتے ہیں سب کچھ نہیں دیکھنا چاہیے اگر ہاتھ دیکھ رہے ہو تو اشارہ کرنا بھی تو دیکھو میں بتاؤں تاریخ آپ سنتے آئے آخری بار بتاؤں آپ تاریخ سنتے آئے ہیں نبی کی پیدائش نبی پاک کو جب حضرت حلیمہ لے کر کے گئی تھی جب حضرت حلیمہ لے کر کے گئی تھی دودھ پلانے کے لیے دودھ پلانے کے لیے لے گئی تو سرکار کو لٹا دیا اور ماں کی عادت ہوتی ہے جب بچہ دودھ پیتے پیتے سو جاتا ہے تو ماں دوبارہ اسے دیکھتی ہے بچہ سو گیا ہے اور نہیں سویا ہے تو تھپکیاں دے کر کے سناتی ہے لیکن حضرت حلیمہ دیکھتی ہے کہ سرکار انگلی چلا رہا ہے بیان ہے کہ نبی انگلی چلا رہے ہیں کبھی اشارہ کرتے ہیں داہنے طرف کبھی بائیں طرف سورج کبھی دائیں ہوتا ہے کبھی بائیں ہوتا ہے کبھی ادھر ہوتا ہے کبھی ادھر ہوتا ہے جب تک بنے گا یہ عالم ہے تو جوانی کا صحابی رسول نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے کہا سرکار میں ایک آپ کا معجزہ بتاؤں کہا بتاؤ کہا جب حضرت حلیمہ سعدیہ کے گھر آپ سو رہے تھے اور محل میں تھے جھولے میں جھولا جھول رہے تھے تو انگلی کا
का इशारा करते तो दाएं हो जाता कभी बाएं हो जाता कभी इधर हो जाता कभी उधर हो जाता। कहा हाँ कहा तुम इसी पे ताज्जुब में हो। सुनो जब ये सूरज है जब ये चांद मछली में जाता था सैका करता था तो उसको सैके की मैं आवाज झूले में तो लिया करता था। पता ये चलता है जब मछली में सूरज सैका करे तो नबी सुने महद में झूले में सुन ले आज मुस्तफा का चाहने वाला आसन में बैठ करके सुभान अल्लाह कह दे मदीने से यकीनन मुस्तफा सुन लेंगे। नारे तकबीर अल्लाह अकबर इसीलिए कहा जाता है दूर नजदीक के सुनने वाले वो कहा दूर नजदीक के सुनने वाले वो कहा काने लाले करामत बिला हुसना और जिसके सजदे को मेहराब काबा झुका जिसके सजदे को मेहराब काबा झुका उन धों की लताफत बिला हुसना। मुस्तफा कि शान बड़ी शान है कि पूरी रात पूरी उम्र हो जाए बयान किया जाए तो कोई नहीं बयान कर सकता। इसीलिए लिखा है हसन बिन साबित ने लायुन किनु सुनाओ कमा काना हक बादस खुदा पूरी किस्सा मुख्तसर कि पूरी जिंदगी हो जाए कोई नबी की तारीफ नहीं बयान वो मुस्तफा सारी कायनात का रहनुमा बन के सूरज जमीन पर आ रहे हैं सारी कायनात खुशी मना रही है कि नबियों का इमाम आ रहा है नबियों का रहनुमा आ रहा है सारी कायनात झूम रही है लेकिन एक तबका गम मनाने लगा एक तबका गम मनाया था वो तबका जब जाना सारी कायनात खुशी मना रही है सारी कायनात और उसमें रुका कौन था इजराइल अलैहिस्सलाम। वो इजराइल अलैहिस्सलाम से जब रब ने पूछा कि तू क्यों ठहर गया सारी कायनात खुशी मना रही तू क्यों रुका कहा मौला बात ये है हमारी रूह की बेइज्जती है। कहा क्यों कहा हमारी ड्यूटी इतनी सख्त है और कुरान में भी लिखा हुआ है इजाजाज लोहा लाइस्ता खुरुना साहतन व लाइस्ता दमून मौत ना एक मिनट पहले ना एक मिनट बाद। मौला फला को यतीम करना है फला को बेवा करना है फला के घर को अफेरा करना है फला की रूह निकालनी है बाप की शर्त पर उठानी है जब एक मिनट पहले मौत नहीं आ सकती है ना एक मिनट बाद आ सकती है हम मुस्तफा की खुशी मनाए जाएंगे रूह को निकालेगा। रब ने कहा देखो जाओ आज मुस्तफा की आमद है मैं ये नहीं चाहता कि नबियों का इमाम रूए जमीन पर आए सारी कायनात खुशी मनाए कुछ घर कर मनाए लेकिन जाओ तुम भी खुशी मनाओ और वो जो दुनिया से उठाने वाले हैं जिसके रूह निकाल ली जाए उनको जिंदगी की खैरात दे रहा हूं मुस्तफा के सदके में। जब उनको जिंदगी की खैरात मिल सकती है तो हमें मुसीबतों से निजात नहीं मिल सकती जब हम उनकी महफिल में आए जबकि हाल यह है कि तेरा खाए तेरे गुलामों से उठी है मुनकिर अजब खाने को बनाने वाले। अल्लाह ने कहा देखो चाहो तुम भी और जिनकी रूह निकालनी है उन्हें मुस्तफा के सदके में खैरात दी जाएगा जिंदगी बढ़ा दी जाएगा। अगर दुनिया में जिंदगी बढ़ाई जा सकती है तो मुस्तफा की मोहब्बत सीने में लेके जाओगे मुस्तफा का इश्क पीने में बसा के जाओगे यहाँ जिंदगी की खैरात मिल जाती है कब्र में जहन्नम के आजादी की निजात मिल जाएगी जन्नत की बशारत मिल जाएगी। इसीलिए कहा जाता है हज तक डालेंगे हम पैदाइश मौला के दो मिस्र फारस जल जले की लाग गया सबने मनाया एक ही तबका नहीं मनाया
कौन हो इब्लिस वही हो रहा है। जाके पूछा तो लोगों ने कहा नहीं जानते हो, कहा जानते हैं आमिना के घर बच्चा पैदा हो रहा, कहा हाँ सारी का ना खुशी बना रही तुम बम बना रही, कहा हाँ सारी कायनात खुशी मना रही है मुस्तफा के आमद की वजह से, मैं गम मना रहा हूं उसी के आने की वजह से। कहा क्यों बताओ, कहा सुनो बात यह है सारी कायनात इसलिए खुशी मना रही है, इसलिए मगन है सारी कायनात खुशियों में झूम रही है, चरिंदे परिंदे झूम रहे हैं, अपने भी झूम रहे हैं, बेगाने भी झूम रहे हैं। कहा क्यों झूम रहे हैं, कहा इसलिए झूम रहे हैं कि उन्हें आबाद करने वाला आ रहा है, मैं इसलिए गम मना रहा हूँ मुझे बर्बाद। जो इस दिन खुशी ना मनाए कर वो समझ ले कि हम हमें नहीं आए तो बर्बाद। जाके देखो कानपुर की सरजमीन पर फिल्लौर में जाके देखो खुशियों का ये आलम होगा कि नबी की आमद जो हुई थी 1400 साल से ज्यादा का अरसा गुजर गया है, लेकिन खुशियों का आलम यह है देखने बाद के बाद अंदाजा ये लगाया जाता है जैसे नबी की पैदाइश आज हुई। तभी तो कह रहे हैं कि सुबह तैबा में हुई बढ़ता है भाड़ा नूर का, सबका लेने नूर का आया है बारा नूर का, और तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर का। सारी काना खुशी हो रही और वही नहीं मनाया का हमें बर्बाद करने वाला, तो पहले का मतलब है सारी काना खुशी मना रहे और ऐसे नहीं खुशी मना रहे कि जैसे आप कुछ मना रहे, अपने हाथों से दे भी नहीं। इसलिए कि नबी आए तो माता है बराम मिल गया, बाप की तहसीब मिल गई, अपने बेगाने में इम्तियाज हो गया, अंधेरे में भटक रहे थे उजाले का रास्ता मिल गया, हिदायत के आफ़ताब बन करके आए हैं जानना चले जाना। हमें भी चाहिए कि उस दिन मुस्तफा के नाम पर जो भी दिया है अल्लाह ने, कुरान मिला, रमजान मिला, सब कुछ मिला, लेकिन इसी मुस्तफा के साथ। कुरान फरमाता है वम्मा भी नीमत रब्बी का फहदिस, अल्लाह की दी हुई नेमत का शुक्रिया अदा। सबसे बड़ी नेमत यह है कि नबी ने हमें अपनी उम्मत में पैदा किया, वरना बहुत पैगंबराने निजाम तमन्ना कर रहे थे काश हम मुस्तफा की उम्मत में आ गए, बहुत तमन्ना की, बहुत आरजू की, बड़े खुश नसीब हैं हम कि हम उस नबी के उम्मती में पैदा हुआ। और जब उनके दामन को पकड़े रहोगे, उनके दामन से वाबस्ता रहोगे, नबी की शरीयत में चलोगे, नमाज की पाबंदी करोगे, तो दुनिया भी सवारती रहेगी, आखिरत भी सवारता रहेगा। ये नहीं दिल में हो मोहब्बत और सुन्नत को छोड़े, आधा घंटा नमाज हो चाहे एक घंटा, जब डेढ़ घंटा में नाम पढ़ा खड़ा रहे, और जहां इमाम साहब सलाम पढ़े खाली आज बाहर खड़े हो चाहे दो घंटा। अब सलाम का मतलब आपने समझा, अभी हमने आपसे सलाम किया उसका मतलब समझा आपने, सलाम का मतलब होता है अल्लाह को बस सलामती अता फरमाए, अल्लाह की रहमत है ना। अगर हम निकल गए इधर से और सलाम नहीं किया तो आप समझे कि मौलाना के दिल में कुछ है खराब है, या आप निकल गए और सलाम नहीं किया तो हम कह रहे हो यार भाई के दिल में कुछ सलाम नहीं किया। तो आज आप सलाम बंद कर रहे हो, दो दिन हो गया, तीन दिन हो गया, महीना हो गया, दिल में तनाव पैदा हो गया, सोचने लगे कि इनके दिल में तनाव है इसलिए सलाम बंद है, हमारे दिल में तनाव है सलाम बंद है, हम पूरी जिंदगी मुस्तफा पे सलाम नहीं करते हैं तो उनके दिल में तनाव क्यों आएगा। जाके देखो
निकलते थे सलाम नहीं किया, आते जाते रहे सलाम नहीं किया। आपके दिल में कुछ आएगा, कुछ हमारे दिल में आएगा और सलाम जहां बंद हुआ वही कुछ दिनों के बाद कलाम बंद हो जाएगा। सलाम होगा यहां पर वही कलाम होगा और जब कलाम होगा तो वही गुंतर सुरेश का सिलसिला जारी हो जाएगा। तो कहने का मतलब यह है हमें और आपको चाहिए कि मुस्तफा पे सलाम, जोहर में हो तो सलाम पढ़ो, असर में हो तो सलाम पढ़ो। ये हमें नहीं खाली के कायनात का जो हमें और आपको पैदा करने वाला है। और कहा बंदे स्वयं बनाने वाला मैं हूँ, करने वाला मैं हूँ, चलाने वाला मुस्तफा है। जब उससे दरार पैदा करोगे तो कैसे कामयाब रहोगे, कैसे तरक्की के रास्तों पे रहोगे, कैसे जो है कामयाबी के मंजिले पे रहोगे, कैसे निजात के रास्तों पे रहोगे। रहने का मतलब यह है सलाम ना बंद करो, ना जब सलाम नहीं बंद करोगे तो कलाम भी होगा। इसलिए मूसा अलैहि सलाम सलाम भी किए थे, बाद में कलाम भी कर रहे थे। उम्मत में हमें पैदा किया, सब कुछ अल्लाह ने दिया, दिया है कि माल दिया, औलाद दिया, बीवी दिया, बच्चा दिया, सब कुछ दिया, जैसा दिया, जिन जिन का चल मंजिला मकान दिया, सब कुछ दिया, लेकिन अल्लाह ने एहसान नहीं जताया और उसकी नेमत का शुमार नहीं कर पाओगे। उसके दिल से पूछो जिसकी एक आंख नहीं, उसके दिल से पूछो जिसके पैर नहीं है। अल्लाह की नेमत ये भी है, उससे पूछो जिसके घर में औलाद नहीं सिर्फ बेटी, घर अंधेरा रहता। जितनी भी बेटी हो बाप के चेहरे पे वो रोशनी नजर नहीं आएगी जो औलाद वाले के चेहरे पे रोशनी नजर आती। वो तो कब पता चलता है कि जब ये चीजें हट जाती है। कहा जाता है एहसास कब होता है, जब सूरज डूब जाता है तब और बाप का साया उठ जाता है तब। दोनों बाप का साया उठ गया तो अंधेरा ही अंधेरा देता, सूरज डूब जाता है तो अंधेरा ही, और जब वो नेमत चली जाती है तो अंधेरा। इसलिए कहा जाता है उसके दिल से पूछिए नाकामियों की लज्जत है जो मुसाफिर उठ गया हो जाके मंजिल के करीब। कहने का मतलब यह है अल्लाह ने नेमत है सब कुछ दी है, कुरान दिया, ईमान दिया, दौलत दिया, शरबत दिया, सारी चीजें दे दी है, लेकिन एहसान नहीं जिताया। कुरान फरमाता है बोला तुम तो हमारी नेमतों को अगर शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर पाओगे। अल्लाह की नेमत का जब तुम शुमार नहीं कर पाओगे तो अल्लाह फरमाता है वही सजा तुम नाजी जन्नत हो। अगर तूने हमारा शुक्रिया अदा किया तो हम इतना देंगे, शुमार नहीं कर पाओगे। अगर ना शुक्रिया किया तो ऐसी पस्ती पे डाल देंगे कि जान ना दे पाओगे। वरना बहुत सारे मालदारों को अपने गुरबत की रोटी खाते हुए और बहुत गरीबों को मालदार की झलक नजर आने लगी। और अल्लाह ने जब अपना महबूब दिया तो कुरान में लिखा हुआ है हमने अपना नबी भेज भेज के तुम पर, और जब एहसान किया तो नबी आ रहे हैं गए शान से आए, आ रहे हैं किस शान से आए, हुए शरीर पे आ रहे हैं। हजरत हलीमा फरमाती है, हजरत आमिना फरमाती है जब नबी की आमद हो रही है सारी बच्चे जो है वो के ऐलान करते हैं अपनी जिंदगी का शुरू वो के लिया करते हैं, लेकिन नबी आ रहे हैं उम्मत को याद करते हुए आ रहे हैं। तो हर जगह वो आए हमको याद करते हुए, तो हमें चाहिए मिलाद के जरिए लेकिन नहीं सात की बजी है तो काटे बड़ा नाम हुई दवा है 2 लाख का है। और यही में से कुछ हम सुबह में बताएंगे मौलाना साहब को, हमसे नहीं कहेंगे मौलाना साहब, मौलाना साहब मिला के काम है के लिए 5,000 रुपया खर्च कर दिए क्या फायदा,
مسجد میں کمرہ پلاسٹر ہے.